यूनानी हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर मुजफ्फ़र आज फिर एक बार वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। तो बात करते हैं हम राइनाइटिस। राइनाइटिस क्या होता है, राइनाइटिस के क्या कॉज होते हैं, इसके क्या सिम्टम्स होते हैं और इसका क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए। तो नाजरीन, अब बात करते हैं राइनाइटिस क्या होता है। यानी इन्फ्लेमेशन ऑफ द म्यूकस मेम्ब्रेन इन द नोज़, यानी नाक के अंदर जो इल्तिहाब पैदा हो जाता है उसको राइनाइटिस कहा जाता है, जिसके कॉज मुख्तलिफ हो सकते हैं, जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन, एलर्जिक इन्फेक्शन, पैरासाइटिक इन्फेक्शन। बहुत सारे इसके कॉज हो सकते हैं, जैसे बैक्टीरियल में स्टेफिलोकोकस, स्टेप्टोकोकस, गोनोकोकस, मोनोकोकस, इसके बैक्टीरिया ये हो सकते हैं। अब बात करते हैं इसके सिम्टम्स की। नोज़ के अंदर ईचिंग, स्टिफनेस, रनिंग नोज, ईचिंग होना, रनिंग आई, कफिंग, ये बहुत सारे इसके सिम्टम्स होते हैं। हेडेक, फीवर, बॉडी वीकनेस, ये सारे इसके कॉज हो सकते हैं। अब बात करते हैं इसके हम ट्रीटमेंट के बारे में। इसका हम किस तरीके से ट्रीटमेंट करना चाहिए और क्या इसका डायग्नोसिस करना चाहिए। डायग्नोसिस में हम सीबीसी कराएं। सीबीसी में हम देखते हैं कि कौन सी एलर्जी है, क्या है, उसमें पता लग जाता है। बात करते हैं हम इसकी ट्रीटमेंट के बारे में। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है। यूनानी में इसका बहुत बेस्ट ट्रीटमेंट है, बहुत परमानेंट ट्रीटमेंट कर सकते हैं, इलाज कर सकते हैं। इसमें जो है हम मुखरज बलगम अदविया का इस्तेमाल करें, मुंसिज अदविया का इस्तेमाल करें, और जो दवाएं मुसफ़्फ़ी खून होती हैं, जो दवाएं यूनानी में एंटी एलर्जिक होती हैं, उन दवाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मुसफ़्फ़ी खून में शरबत उशबा का इस्तेमाल करें, 20 ml सुबह, 20 ml शाम, गर्म पानी के साथ। और शरबत उन्नाब, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इत्तिफल उस्तखुद्दूस, सुबह शाम 5-5 ग्राम, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। खमीर गाँव ज़मान, अंबरी, जदवार, उस सलीब वाला, इसका इस्तेमाल करते हैं बॉडी के इम्यूनिटी पावर के लिए। यानी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी का लॉस हो जाना, उसकी वजह से भी एंटी एलर्जी हो सकती है, यानी राइनाइटिस हो सकती है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मज़ीद जानकारी के लिए कॉन्टैक्ट करें।